हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है और ये मेरा चैनल ऑसम वर्ड क्लासेस। इस चैनल पे मैं आपको 10,000 प्लस वर्ड्स पढ़ाने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में मैं 5 इंग्लिश के वर्ड्स बताऊँगा, उसके साथ साथ उसका मतलब भी अच्छे से समझाऊँगा। तो आज का पहला वर्ड है मैश। मैश मतलब होता है दलदल। ऐसी ज़मीन जो ऊंचे ऊंचे घास से कवर्ड होती है और वहाँ की ज़मीन गीली होती है। अगर कोई उसमें फंस जाए तो उसका निकलना मुश्किल हो जाता है। सेकंड है स्पीट। स्पीट मतलब थूकना, किसी के मुंह के ज़रिए ताकत से सलाइवा या लार बाहर निकालना। थर्ड है स्नीज। स्नीज मतलब होता है छींकना। अगर किसी को सर्दी लगी तो ज़ोर से और जल्दी से बिना कंट्रोल की हुई एयर बाहर निकलती है, उसे छींकना कहते हैं। फोर्थ है पिंच। पिंच मतलब होता है चुटकी लेना, मतलब अपनी उंगली और अंगूठे से ज़ोर और तेज़ी से किसी के स्किन को पकड़ना। फिफ्थ है ग्रैब। ग्रैब मतलब होता है पकड़ना या छीनना, मतलब किसी से कोई चीज़ झटके से ले लेना। धन्यवाद गाइस।